बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बारिशों की शिद्दत में अचानक मज़ीद इजाफ़ा। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मगरबी नए सिस्टम से बारिशें, आंधी या लबारी बर्फबारी का इम्कान कहाँ पर, इसके मतलब बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में ही चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं, बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर एक नज़र डालते हैं तो कम शिद्दत का एक मगरबी नया सिलसिला इस वक्त मुल्क के बालाई इलाकों के ऊपर मौजूद है, जिसकी ज़ेर असरात की वजह से इस वक्त दीर, दुरूश, चित्राल, सुवात, कालौं, मंदियान, चारबाग, जबकि गिलगित, अस्तोर, स्कर्दू, हज़ारा, हुंजा, नारौन, कागौन, चिल्लास, मुजफ्फराबाद, कोटली, रवलाकोट में कहीं हल्के तो कहीं पर गहरे बादलों का राज है। चंद मकामात पर बारिश का सिलसिला जारी है। आने वाले चंद घंटों के दौरान बारिश की फैलाव में शिद्दत आएगी और मुख्तलिफ शहरों में बारिश या लबारी और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान दीर, दुरूश, चित्राल, सुवात, कालौं, मंदियान, चारबाग, जबकि गिलगित, अस्तोर, स्कर्दू, हज़ारा, हुंजा, नारौन, कागौन, चिल्लास, मुजफ्फराबाद, कोटली, रवलाकोट में तेज़ ठंडी हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। नोट फरमा लें, मई के पहले हफ्ते से मुल्क गिर तूफ़ानी बारिशों के इम्कानात नज़र आ रहे हैं। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं, बहुत शुक्रिया।